आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं एग्जॉस्ट साउंड सुपर स्प्लेंडर की और ग्लैमर की। दोनों का मेरे पास कैनवास ब्लैक कलर है और दोनों 125 सीसी की मोटरसाइकिल है हीरो की। तो सबसे पहले हम लोग ऑन करेंगे सुपर स्प्लेंडर को और देखते हैं इसके एग्जॉस्ट की साउंड कैसी आती है। मैं थोड़ा सा पास आ जाता हूँ। चलिए, रैप दीजिए। तो ये थी स्प्लेंडर की एग्जॉस्ट की साउंड। चलिए अब देखते हैं ग्लैमर की एग्जॉस्ट कैसी है आवाज़। तो दोस्तों दोनों का एग्जॉस्ट सेम है, दोनों का इंजन सेम है, पावर टॉर्क वैल्यू सबकी सेम है। तो एग्जॉस्ट के नोट में भी मुझे कोई डिफरेंस नहीं दिखाई दिया। जब इंजन सेम है तो ट्यूनिंग भी बिल्कुल सेम कर रखी है, एग्जॉस्ट की आवाज़ भी बिल्कुल सेम है। अगर आपको कोई डिफरेंस लगा तो आप मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा।